traumas, right? So let's see what is to be done in your capitalization method. What we have to do in our capitalization method. What is the meaning of capitalization, students? In order to do the capitalization, we will not be multiplying with rate. Rather, we will be dividing with rate and we will be multiplying with 100. Means in that case, I will be calculating the capitalized value of the firm. Right? Agar koi banda 1 lakh rupiah earn kar raha hai aur uski earning ki percentage kitni hai? 10%. Dhyan se dekhna how I will be calculating. 1 lakh is the amount, absolute amount of the profit and the percentage is 10%. How can I calculate ki usne kitna invest kiya hoga? What I will do? I will write 1 lakh here. I will divide with rate and I will multiply it with 100. So you will get 10 lakh. That is what we call capitalized value of the firm. So hereby we will be stressing upon, this is L means lakh, right? So this thing you have to keep in your mind. What formula he has made and how he has proceeded in your book. Let's see. We have capitalization method at the last of the chapter. A few topics of this super profit has been left. One was undervaluation of stock and another was overvaluation of stock. These two questions, firstly, I will discuss with you. Then I will proceed with your capitalization method, right? Illustration number 12 and illustration number 13, dekhiye. Whereby we need to adjust our profit. Let's see. What he is giving us average profit. This is illustration number 12. And the page number is 3.17, right? Concern is earning average profit 75,000, which includes undervaluation of stock 5,000 on an average basis. Means jitne bhi saalon ka ye average profit diya hai, sare saalon mein hamara jo stock hai, stock here means closing stock, undervalued. जब कभी भी स्टॉक की अंडर वैल्यूएशन है मींस प्रॉफिट कम हो गया हो तो अंडर वैल्यूएशन के केस में आपने उतनी अमाउंट से प्रॉफिट को बढ़ाना है. अगर ओवर वैल्यूएशन है मींस आपने पहले ज्यादा प्रॉफिट दिखा दिया, अब आप उसे क्या करेंगे कम. तो 13 में माइनस होगा बिकॉज 13 में ओवर वैल्यूएशन है, यहाँ पे एड होगा. सो माई एडजस्टेड प्रॉफिट विल कम टू मी आफ्टर एडिंग अप दिस. यू विल बी हैविंग 80,000. रेस्ट ऑफ द थिंग्स आर सिंपल भाई. कैपिटल इन्वेस्टेड, दिस इज माई एडजस्टेड एवरेज प्रॉफिट. क्योंकि सुपर प्रॉफिट निकालना है मेरे को, एवरेज प्रॉफिट एग्जामिनर को बता के आना. गिवन प्रॉफिट, एवरेज प्रॉफिट प्लस अंडर वैल्यूएशन ऑफ स्टॉक विल इन्फ्लेट आवर प्रॉफिट, राइट? सो इट इज 80,000. देन आई एम कैलकुलेटिंग नॉर्मल प्रॉफिट. हाउ वी हैव टू कैलकुलेट नॉर्मल प्रॉफिट स्टूडेंट्स, दैट इज कैपिटल इंप्लॉयड इन टू रेट ऑफ रिटर्न. सो कैपिटल इंप्लॉयड इन दिस केस इज 7 लाख and the rate of return is 7%. 7 lakh ka 7% calculate kiya, it comes to me 49,000, right? Now calculate the difference of these two terms, actual profit and normal profit, will give you the answer of super profit, that is SP. So that comes to us 31,000. Goodwill kaise nikalni hai? 5 years purchase, 5 times likha. 5 times ka matlab hai 5 se multiply karna. So 31,000 को 5 से मल्टीप्लाई करोगे, यू विल फाइंड द वैल्यू ऑफ गुडविल एंड दैट द आंसर सेम यू विल गेट 1,55,000 व्हिच ही हैज रिटन इन योर बुक. क्लियर? सो दिस वाज द वे अंडर वैल्यूएशन एंड ओवर वैल्यूएशन दैट आल्सो वी हैव कंप्लीटेड. नाउ डायरेक्टली कम टू द कैपिटलाइजेशन. कैपिटलाइजेशन ऑफ एवरेज प्रॉफिट एंड कैपिटलाइजेशन ऑफ सुपर प्रॉफिट. सो फर्स्ट वी सी द फॉर्मूला ऑफ कैपिटलाइजेशन ऑफ एवरेज प्रॉफिट. वेरी इजी. Hereby the goodwill is equal to, step wise I will tell you. सबसे पहले he says average profit निकालो, calculate average profit. अगर question में given है तो first step हमें करने की जरूरत नहीं है, right? Second में capitalized value of the firm निकालो, means firm. अभी मैंने सिखाई capitalized value of the firm, that is profit, average profit divided by return into what, 100. Capitalized value of firm
जो भी आपका एवरेज प्रॉफिट आया है उसको रेट ऑफ रिटर्न से डिवाइड करो, आरओआर आई कॉल इट, इनटू व्हाट इज टू बी मल्टीप्लाइड विद व्हाट 100. देन नेक्स्ट कैलकुलेट नेट एसेट्स. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ नेट एसेट, ही हैज गिवन यू इन द क्वेश्चन. सारे एसेट्स लेने हैं, जैसे मैंने कल कैपिटल एम्प्लॉयड आपको निकालनी सिखाई थी, गुडविल को छोड़ना है, नॉन ट्रेड इन्वेस्टमेंट छोड़नी है, फिक्टिशियस एसेट छोड़ने हैं, और उसमें से आपने आउटसाइड लायबिलिटीज क्या कर देनी है, माइनस कर देनी है. दैट इज ए माइनस एल, ये कैपिटलाइज्ड वैल्यू ऑफ द फर्म है और दिस इज व्हाट नेट एसेट. 0.2 और 0.3 के डिफरेंस को गुडविल बोलेंगे. सो द गुडविल इज इक्वल टू, ये फॉर्मूला आया. ये वो मेथड है जिसमें नंबर ऑफ इयर्स ऑफ परचेज ऑफ गुडविल हम यूज नहीं करेंगे. अभी तक दोनों मेथड किए, एट द एंड आई वाज ऑलवेज मल्टीप्लाइंग विद नंबर ऑफ इयर्स ऑफ परचेज ऑफ गुडविल. तो कैपिटलाइजेशन मेथड में अगर आपको नंबर ऑफ इयर्स ऑफ परचेज ऑफ गुडविल दे भी रखा है, दैट इज ओनली टू कंफ्यूज यू. तो वहां पे कोई भी ये टर्म हम यूज नहीं करते. यहाँ पे गुडविल का फॉर्मूला क्या है, 0.2 माइनस 0.3. 0.2 को हम बोलते हैं कैपिटलाइज्ड वैल्यू ऑफ फर्म. आप की बुक में वो इसे बिजनेस लिख रहा है क्योंकि पार्टनरशिप फर्म है, तो मैं फर्म लिखवाती हूँ. वैल्यू ऑफ फर्म माइनस क्या बोलते हैं इसे, नेट एसेट. नेट एसेट्स मीन सारे एसेट ले लीजिए, उसमें से गुडविल को छोड़ देना. सी द स्क्रीन, कैपिटलाइज्ड वैल्यू ऑफ फर्म, कैपिटलाइज्ड वैल्यू ऑफ फर्म, राइट, माइनस व्हाट, नेट एसेट्स. हाउ द कैपिटलाइज्ड वैल्यू ऑफ द फर्म इज बीइंग कैलकुलेटेड, एवरेज प्रॉफिट को आरओआर से डिवाइड कर दो और 100 से मल्टीप्लाई कर दो. सो वेरी सिंपल इलस्ट्रेशन नंबर 17 दैट यू कैन सी योरसेल्फ. मैं 18 करवाऊंगी, कॉम्प्रिहेंसिव है. लेट्स सी 18th इलस्ट्रेशन. ये फॉर्मूला याद रखना बच्चे, आमतौर पे भूल जाते हैं. ये कैपिटलाइज्ड वैल्यू ऑफ फर्म माइनस नेट एसेट्स. सो इन 18th इलस्ट्रेशन एट पेज नंबर 3.20 वी हैव टू पार्टनर्स, यश एंड करण. दे वर पार्टनर्स इन एन इंटीरियर डिजाइनर फर्म. देयर फिक्स्ड कैपिटल, फिक्स कैपिटल थोड़ा सा फंडामेंटल्स अगर याद हो तो फिक्स कैपिटल जब हुआ करती थी तो हम करंट अकाउंट बनाया करते थे. यहाँ पे कुछ ऐसा नहीं होने वाला, दिस इज ओनली द इन्फॉर्मेशन ही इज गिविंग अस. देयर इज 6 लाख एंड 4 लाख. देयर वर क्रेडिट बैलेंसेस इन देयर, क्योंकि कैपिटल फिक्स है तो दोनों के करंट अकाउंट का क्रेडिट बैलेंस है. हु इज सेंडिंग मी द मैसेज, व्हाट हैपेंड? सो कार्तिक इज नॉट हियर टुडे, आई हैवंट अनेबल्ड द वेटिंग रूम. Karthik is not here. He is not in the waiting room. Their current account balances are also being given. Journal reserve हमारे पास है. Firm did not have any liability. Outside liability कोई है नहीं. Radhika, a new partner admit हुआ. हम लोगों ने करा हुआ occasions when the goodwill is to be valued. So hereby the occasion is what? Admission. अब MCQ में इस तरह से वो आपसे question पूछ सकता है. Write down the occasion at which they decided, Yash and Karan decided, or why the two partners decided to value the goodwill, because the new partner Radhika is to be entered, so that's why they are valuing the goodwill. Average profit hame de rakha hai. Chalo ji, jab hame average profit diya hota hai to mera pehla step kya hota hai, capitalized value of the firm. Capitalized value of the firm main nikalungi, which is equal to average profit that he is giving. I will be multiplying with 100. मतलब basically I will be dividing it with what, 10%. जब मैं percentage से divide करूँगी तो 100 नीचे आ जाता है, फिर mass का rule है वो ऊपर जाके multiply हो जाता है, means reciprocal हो जाता, right? So this is what, 50 lakh. It will come to me 50 lakh. Capitalized value of the firm is 50 lakh. Now what I have to calculate? I have to calculate net assets. और नेट एसेट्स का दूसरा नाम देखना जरा क्या है, और इट इज नेम्ड एज कैपिटल एम्प्लॉय. क्योंकि नेट एसेट का फॉर्मूला जरा याद करो, सारे एसेट्स में से आउटसाइड लायबिलिटीज माइनस कर दो. अब क्वेश्चन में हमें एसेट्स के बारे में कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, इट मींस कि एसेट अप्रोच से तो मैं नेट एसेट नहीं निकाल पाऊंगी. आई हैव टू कैलकुलेट कैपिटल एम्प्लॉयड फ्रॉम लायबिलिटी अप्रोच. तो लायबिलिटी अप्रोच में आपको बताया हुआ है
पार्टनर्स की कैपिटल ले लीजिए, रिजर्व ले लीजिए, बट क्योंकि क्वेश्चन में करंट अकाउंट के भी क्रेडिट बैलेंस है, दैट ऑल्सो वी विल टेक, राइट? सो कैपिटल एम्प्लॉयड विल बी इक्वल टू नेट एसेट मींस फॉर्मूला ये भी बनता है, कैपिटलाइज्ड वैल्यू ऑफ द फर्म माइनस कैपिटल एम्प्लॉयड, और इन द फॉर्मूला वी कैन कॉल इट कैपिटलाइज्ड वैल्यू ऑफ द फर्म माइनस नेट एसेट. एज देयर इज नो इन्फॉर्मेशन अबाउट एसेट, आई विल बी अप्लाइंग माई लाइबिलिटी अप्रोच टू कैलकुलेट द कैपिटल एम्प्लॉयड. That is partners capital account. मान लो करंट अकाउंट का डेबिट बैलेंस होता है तो वो मैं माइनस करती, ठीक है? अब हमारे पास करंट अकाउंट दोनों का ही क्या है, क्रेडिट बैलेंस है, so that's why I will be adding partners capital plus partners current account. याद करो फॉर्मूला कल करवाया हुआ आपको, plus general reserve. तो पार्टनर्स की जब मैं कैपिटल देखती हूँ 6 + 4 = 10 lakh, 9 lakh करंट अकाउंट्स का टोटल, और जनरल रिजर्व स्टूडेंट्स आपके पास है 1 lakh, सो दैट कम्स टू यू 20 lakh, एम आई राइट? कांट यू कैलकुलेट गुडविल नाउ? दिस इज 50 lakh, दिस इज व्हाट, 20 lakh. 50 lakh माइनस 20 lakh विल बी इक्वल टू 30 lakh गुडविल वैल्यू. तो ये वो मेथड है जहां पे नंबर ऑफ ईयर ऑफ परचेस ना तो वो हमें दे रहा है ना मेरे को जरूरत है फॉर्मूला में. Again, I am repeating the formula, capitalized value of the firm, how it is being calculated, that is equal to average profit divided by rate of return. जब rate of return से divide किया तो definitely जो उसका percentage का 100 रहता है वो ऊपर जाके multiply हो जाएगा. Capitalized value of firm में से capital employed minus करनी है, right? आ गया मेरे वाला point. अगले point में उसने debit ही लिखा है. Partner के एक current account का balance क्या है, debit है, so that we will deduct. Let's see. 19th illustration, पुराने एडिशन में मेरे को नहीं लगता ये दोनों क्वेश्चन होंगे. These are the new questions. Author has entered, I think. So this is example number 19. Let me write the formula once again for you on the board. I am using the formula of capitalization of average profit, whereby goodwill is equal to capitalized value of the firm. Value of firm, right? Minus capital employed, or we can call it net asset. Capital employed. So I will search in the question. 19th illustration में मेरे पास क्या है? Capitalized value of firm सीधा निकल गया 9 lakh. 90,000 निकाली लो is equal to 90,000 divided by 10%. What is the meaning of capital employed? Partners capital 2 + 240 = 440 plus current account 50,000. जो debit है current account वो minus होगा. General reserve question में है नहीं, add करो फिर 440 में से 40 minus हुआ तो ये बन गया आपका 9 lakh, ये बन गया 4 lakh. So goodwill comes to us. Okay, I am wrong here. ये 50 add हुआ ना, 490 में से 10,000 minus किया 480. ठीक है, this is 4.8 lakh. 9 lakh में से 4.8 lakh minus करो, you will have the answer of goodwill that is equal to 4.20 lakh. अब zeros के साथ लिखोगे, साथ में rupees का sign लगाओगे. वेरी इजी फॉर्मूला, कैपिटलाइज्ड वैल्यू ऑफ फर्म माइनस कैपिटल एम्प्लॉयड. अगर एसेट के बारे में डिटेल देता है तो मैं एसेट अप्रोच से कैपिटल एम्प्लॉयड का फॉर्मूला लगाऊंगी. अगर एसेट के बारे में खुद कुछ नहीं कहता तो आई विल बी अप्लाइंग द फॉर्मूला फ्रॉम लाइबिलिटी अप्रोच. सो दिस वॉज योर 19th इलस्ट्रेशन. यस, अगला तो है ही बहुत इजी, कैपिटलाइजेशन ऑफ सुपर प्रॉफिट. लेट्स सी, वेरी इजी, कैपिटलाइजेशन ऑफ सुपर प्रॉफिट. Again in this formula, I will nowhere use your number of years of purchase of goodwill. So this is equal to capitalization of SP. ठीक है जी, goodwill is equal to SP निकाल लीजिए, उसे rate of return से divide करिए और 100 से multiply करिए. हमें क्या SP नहीं निकालना आता? SP is very easy to calculate. Actual profit minus normal profit. मैं super profit के सारे steps लगा लो.
सुपर प्रॉफिट मेथड लगा के सुपर प्रॉफिट निकालो और जो आपको रेट ऑफ रिटर्न दे रखा है उससे डिवाइड कर दो, 100 से मल्टीप्लाई कर दो. दिस विल बी, वी विल बी कॉलिंग कैपिटलाइजेशन ऑफ सुपर प्रॉफिट एंड दिस इज इक्वल टू गुडविल. ठीक है, बेटर टू डू द बैक एक्सरसाइज क्वेश्चन रिलेटेड टू दिस मेथड, राइट? लेट्स सी. Yes. 34th question from the back exercise I am solving. 34th question from the back exercise. Average profit is AP. 150,000 he is giving. In the similar business, 10% on capital employed. Or calculate the value of goodwill by the capitalization of super profit method. If the super profits are already given, that is 50,000. उसे खुद ही दे दिया है सुपर प्रॉफिट, तो सुपर प्रॉफिट की कैपिटलाइजेशन गुडविल किसके बराबर होगी? सुपर प्रॉफिट डिवाइडेड बाय आरओआर इनटू व्हाट, 100. तो 50,000 डिवाइडेड बाय 10 इनटू व्हाट, 100. आंसर विल बी 5 लाख. हाउ इजी इट इज. नॉर्मल प्रॉफिट भी नहीं निकालने की जरूरत पड़ी, एक्चुअल प्रॉफिट तो सिर्फ हमें कंफ्यूज करने को दिया. हाँ, इसी क्वेश्चन को वो मोल्ड करके आपसे पूछ सकता है. अगर एक्चुअल प्रॉफिट 150 है, सुपर प्रॉफिट 50 है, तो नॉर्मल प्रॉफिट कितना होगा? 1 लाख होगा. मींस मेरे जैसी फर्म बाकी 1 लाख कमाती हैं, मैं उनसे कितना ज्यादा कमाती हूँ? दैट इज 50,000 मोर देन अदर्स. दैट्स व्हाई माय एक्चुअल प्रॉफिट इज 1,50,000. इसमें थोड़ा सा मोल्ड करके ही कैन आस्क फ्रॉम यू कैलकुलेट नॉर्मल प्रॉफिट, बट दैट ही इज नॉट आस्किंग बिकॉज ही मेड द सिंपल क्वेश्चन ऑफ योर कैपिटलाइजेशन ऑफ सुपर प्रॉफिट. सुपर प्रॉफिट तक स्टेप्स आते हैं, सिर्फ उसको आरओआर से डिवाइड करना है और 100 से मल्टीप्लाई करना, राइट? कम एट 35th क्वेश्चन फ्रॉम द बैक एक्सरसाइज. अगेन बैक एक्सरसाइज के क्वेश्चन ही करते हैं, बाकी जो एक दो इलस्ट्रेशंस रह गई हैं दैट यू कैन सी वेरी इजी, राइट? सो टुडे इज द लास्ट डे आई एम डूइंग इट इन द क्लास फ्रॉम, मेरे को लगता है आपका वेडनेसडे टेस्ट रहता है, तो वेडनेसडे यू विल फाइंड अ क्विज एंड द टेस्ट विल बी ऑफ गुडविल चैप्टर, राइट? So this is your 35th question. So I'm at 35th question. Raja Brothers earns average profit दे रखा है 30,000. Capital का मतलब capital employed होती है भाई 2 लाख. तो normal profit निकाल लीजिए, 2 लाख का 10% 20,000. Super profit आ गया मेरे पास 10,000. मैं shortcut में कर रही हूँ, AP minus NP. माइंड में कैलकुलेशन करी मैंने, सुपर प्रॉफिट 10,000, गुडविल किसके बराबर होगी? कैपिटलाइजेशन ऑफ सुपर प्रॉफिट 10,000 डिवाइडेड बाय 10 इनटू व्हाट, 100. सी योर आंसर 1 लाख होगा. सो गुडविल इज इक्वल टू 1 लाख. मैचिंग एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, वेरी इजी. ही विल बी आस्किंग द एमसीक्यूज फ्रॉम यू, सो अकॉर्डिंगली यू हैव टू टिक द राइट ऑप्शन. चलिए 36 पे देखिए, राजन एंड रजनी वी हैव टू पार्टनर्स. 36. किसी को कुछ पूछना है, यू मे रेज योर हैंड, यू कैन सेंड योर क्वेरी इन माय चैट बॉक्स, राइट? अदरवाइज टॉपिक इज वेरी इजी. हाँ, देयर कैपिटल्स आर 3 लाख एंड 2 लाख, देयर टोटल कैपिटल इज 5 लाख. ड्यूरिंग द ईयर एक्चुअल प्रॉफिट दे रखा है 1,50,000. नॉर्मल रेट ऑफ रिटर्न है आर ओ आर विच वी कॉल 20%. सो 5 लाख का 20% जब मैंने कैलकुलेट किया, दैट कम्स टू मी 2,50,000. इट मीन्स कि नॉर्मल प्रॉफिट ज्यादा आ रहा है. फर्म अर्नड प्रॉफिट ऑफ 5 लाख का 20%, निकालो 5 लाख का 20%, नॉर्मल प्रॉफिट 1 लाख होगा, राइट? एसपी निकालिए, सुपर प्रॉफिट 1.50 लाख माइनस 1 लाख इज इक्वल टू 50,000. अब गुडविल निकालिए, गुडविल का क्या फॉर्मूला, एग्जामिनर को बता के आना है. गुडविल इज इक्वल टू कैपिटलाइजेशन ऑफ सुपर प्रॉफिट. गुडविल इज इक्वल टू 50,000 डिवाइडेड बाय 20 इंटू व्हाट, 100.
सो 10 ये 25 हो गया, आंसर चेक करो 250 होगा. सो अगेन वी अराइव्ड एट द आंसर ऑफ रुपीज 2,50,000, दैट इज द वैल्यू ऑफ गुडविल. वेरी इजी, सुपर प्रॉफिट तक आपको आता है निकालना, राइट. चलो आगे देखो, 37th देखो, सी 37th क्वेश्चन. Average profit of GS company AP I have in the question 50,000. Average capital employed बोला था ना उसने कई बार capital employed की जगह I can give you in the question average capital employed. If somebody asks from you what is the formula of average capital employed, you should have the answer for it. That is opening capital employed plus closing capital employed divided by 2, right? So that capital he himself is giving. Capital employed is equal to 3 lakh. Then what else he is giving? Normal rate of return he is giving. Normal profit nikaliye. 3 lakh ka 10% 30,000. Super profit nikaliye. 20,000. Aapse kya poocha hai? पहला मेथड कहता है सुपर प्रॉफिट मेथड लगाओ और 3 years परचेज, दोनों में आंसर अलग अलग आएगा. सो फर्स्ट केस में गुडविल इज इक्वल टू सुपर प्रॉफिट इनटू नंबर ऑफ इयर्स ऑफ परचेज ऑफ गुडविल. ये पहले वाला मेथड हो गया, नंबर ऑफ इयर्स ऑफ परचेज. सो सुपर प्रॉफिट वी कैलकुलेटेड 20,000. ही सेज 3 years परचेज है 60,000. तो इस मेथड के अकॉर्डिंग गुडविल की वैल्यू आई बाय 60,000. सेकेंड केस, दैट इज गुडविल इज इक्वल टू कैपिटलाइजेशन ऑफ सुपर प्रॉफिट. सो सुपर प्रॉफिट ले लीजिए, उसे आरओआर से डिवाइड करिए और 100 से मल्टीप्लाई करिए. सुपर प्रॉफिट है आपके पास 20,000 और आरओआर था 10%, 2 लाख आएगी. इट मीन्स की सेकेंड मैथड के अकॉर्डिंग मैंने बताया था ना आपको, वेन यू विल बी अप्लाइंग द डिफरेंट मैथड यू विल बी गेटिंग द डिफरेंट आंसर्स. So as per the second method, you are getting the answer of goodwill. Goodwill is all your subjectivity. There is no hard and fast rule, and it depends upon the valuer, how he is valuing the goodwill, which method of the goodwill he or she is applying. So you will be getting the different answers in case of different methods, formulas, right? It will only be a coincidence when you will be getting the same answer by applying the two different methods. That is only the rare circumstance, right? 38th pe aaiye. Come at 38th question. A business has earned AP, actual profit, average profit, we call it 8 lakh. Normal rate of return is 10%. Yes, A minus L is equal to capital employed ka formula lagega. 80 lakh minus 14 lakh and 40,000, that is C. 14 minus किया तो 66 हुआ, 66 में से 40 और minus किया 65, 60 lakh is equal to R capital. Remember, capital employed कैसे मैंने निकाली, A minus L is equal to C, accounting equation लगाई. So asset he himself is giving, outside liabilities he himself is giving, I just subtracted them and I calculated the capital employed. Can't we calculate NP, that is normal profit? 65,60,000 into what? 10%. So that will be 6,56,000. 8 lakh you are actually earning. आप जैसी बाकी firms market में इतना earn कर रही हैं, so it will come to be 144. Right? Super profit will be 144. 1,44,000. Actual में से normal क्या कर दीजिए? Minus कर दीजिए. आपसे पूछा क्या है? पहला कैपिटलाइजेशन ऑफ, पहला मेथड कैपिटलाइजेशन ऑफ सुपर प्रॉफिट. ऑफ एसपी इज इक्वल टू 1,44,000 डिवाइडेड बाय 10 इनटू व्हाट 100.
So here the answer will be 14,40,000. What about in the second method? That is simple super profit method. 3 years purchase. Hereby the goodwill will be 3 × 14,40. 14 को 3 से किया तो 42 lakh, right? चलो करो मन. 0,0,0,12,1,4,32,000. Yes, matching. So already I discussed with you thoroughly. When you will be applying the different methods, you will not find the same answer of goodwill. Every time you will be finding the different answers under what different methods. Any doubt from your side, you may ask. Maximum questions from the back exercise I solved. Right? 39th में चारों मेथड्स उसने बोले हैं, दैट ऑल्सो यू कैन सॉल्व. 33rd देखो, 39th ऐसे सेम इलस्ट्रेशन है, तो फर्स्टली यू कैन सॉल्व द इलस्ट्रेशन चारों मेथड्स की. यू विल हैव एन आइडिया, चारों मेथड्स में आंसर अलग अलग होगा. 33rd देखिए, सी 33rd. A firm had assets of rupees 1 lakh, excluding stock. Why the stock has been excluded? We will be adding the stock. ठीक है, it means कि मेरे पास, firm के पास assets हैं 120K. Current liabilities were 10,000. तो total asset बने 120, 10,000 current liabilities हैं और बाकी partners की capital होगी. Balance sheet equation में total asset is equal to total of the liabilities. वैसे ही आपकी information के लिए बता रही हूँ. टोटल एसेट्स आर 120, इसमें कहता करंट लायबिलिटीज इतनी है, बाकी पार्टनर्स की कैपिटल. सो इट इज क्वाइट ऑब्वियस पार्टनर की कैपिटल 110 होगी. नॉर्मल रेट ऑफ रिटर्न इज 8%. गुडविल कहता मैंने खुद वैल्यू करी हुई है, गुडविल इज वैल्यूड. मिसिंग वैल्यू का क्वेश्चन है. 4 years परचेज ऑफ सुपर प्रॉफिट, सो दैट वी वैल्यूड 60,000. सुपर प्रॉफिट 4 से डिवाइड करके सुपर प्रॉफिट यू गॉट 15,000. आपसे पूछा क्या है एक्चुअल प्रॉफिट, सो कांट यू कैलकुलेट द नॉर्मल प्रॉफिट. नॉर्मल प्रॉफिट कैसे निकालेंगे भाई? 8%, 110 का 8%, 2 zeros विल बी कैंसल्ड, 8,800. 15,000 में से 8,800 माइनस करिए, राइट? 15,000 में से 8,800 माइनस करेंगे तो इट विल कम टू मी 6,200. 6,200 देखो जी, एसपी इज इक्वल टू 15,000 और एसपी का फॉर्मूला क्या है, एक्चुअल माइनस नॉर्मल इज इक्वल टू 15,000. एक्चुअल प्रॉफिट हमें नहीं पता, नॉर्मल वी कैलकुलेटेड, ये माइनस का साइन उधर जाके ऐड हो जाएगा. सो एक्चुअल प्रॉफिट मैचिंग विद द बुक 23,800. मिसिंग वैल्यू कल भी करवाए थे क्वेश्चन, सो दैट वाज द वे, राइट? 23,800. सो दैट्स इट इज. नाउ सी यू इन द फोर्थ पीरियड फॉर योर बिजनेस स्टडीज. एनी डाउट टू एनीवन यू मे आस्क. सो हैज कार्तिक एंटर्ड? Samridhi was there. Which Samridhi is this? Chalo chalo.